अमरावतीच्या श्री सार्वजनिक नवदुर्गा उत्सव मंडळाने वर्ष दोन हजार पंचवीस साठी नऊ दिवसाचा साजरा केला या वर्षी मंडळाने विशेष आकर्षण म्हणून खाटू श्याम बाबा यांच्या झाकींचे दृश्य साकारले होते नागरिकांनी उत्साहाने आणि भक्तिभावाने या नवरात्र उत्सवात सहभाग घेतला उत्सवाचा समारोप शनिवार बारसला माता विसर्जनाने होणार आहे श्री सार्वजनिक नवदुर्गा महोत्सव मंडळ वर्ष दो हजार पच्चीस मे हमारे इस नौ दिन के उत्सव के अंदर बहुत ही सुंदर और व्यवस्थित पने से हमने नवरात्रा उत्सव मनाया है हमने इस बार हमारे मंडल में खाटू श्याम बाबा की झांकी का दृश्य रखा था उसी तरह से हमने पंचमी से हमारे यहाँ पे महाप्रसाद का जो आयोजन हुआ था पहले पंचमी को हमने साबुदाने की खिचड़ी का प्रसाद रखा था दूसरे दिन हमने तो अपना मसाला मसाला पेटिस का रखा था जो अभी कहीं पे भी ये मसाला पेटीज़ का वितरण नहीं हुआ है ये अमरावती में पहली बार सार्वजनिक नव दुर्गा महोत्सव मंडल में हुआ है दूसरी बार हमने अपने तीसरे दिन हमारे यहाँ फराली चौड़े का वितरण हुआ है और कम से कम रोज के दस से पंद्रह हजार लोग इस महाप्रसाद का लाभ लेते थे नवमी के हवन में हमारे होम भाव चांडक हमारे संस्थापक उनके पुत्र नीलेष जी चांडक ने महायज्ञ की महायज्ञ किया और उसी तरीके से अभी हमारा विसर्जन जो है दशहरे के दूसरे दिन हम लोग जो विसर्जन करते हैं हम लोग एकादशी है आज और हम लोग बारस के दिन माता जी का विसर्जन करेंगे कामुंजा में हमारा माता जी का लेके जाएंगे विसर्जन के लिए धन्यवाद आज ग्यारस के दिन भी हमने मंडल के तरफ से इस बार की झांकी का दृश्यावली चालू है मैं अमरावती के सभी भक्तगणों से विनती करूंगा कि जिन लोगों ने ये दृश्यावली देखने को नहीं आए वो लोग आज के दिन मंडल के अंदर आके ये दृश्यावली का लाभ ले सकते हैं उसी के साथ में हमारे मंडल में आ, सभी लोगों ने बहुत तरीके से अपना योगदान दिया है अमरावती वासियों का भी धन्यवाद जो आए प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से जो लोग ने भी हमें राशि वगैरह दे के हम आपको प्रोत्साहन दिया है उसका भी सभी का मैं धन्यवाद करता हूँ कम हमारे मंडल में कम से कम पंद्रह से बीस हजार लोगों का से ज्यादा ही लोगोने दर्शन का लिया है, है। अशा प्रकारे अमरावतीतील श्री सार्वजनिक नवदुर्गा उत्सव मंडळाने आयोजित केलेला दोन हजार पंचवीसचा नवरात्री उत्सव भक्तिभाव आणि उत्साहाने संपन्न झाला खाटूश्याम बाबा झाकीसह विविध धार्मिक विधी आणि कार्यक्रमांनी उपस्थितांना आनंद देत केले शनिवार बारसला होणाऱ्या या विसर्जनासह या उत्सवाचा भव्य समारोप होणार आहे